अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है सबके? ठीक ठाक है। टिकटॉक्स वगैरह नहीं बनाई हैं काफ़ी दिनों से, वो तो चल के बनाए। यहाँ पे आए हुए हैं, जगह भी ना पसंद आती है हमें। दो ये बैठे हुए हैं, एक वो गया हुआ भाई कॉल पे लगा रहता है। वगैरह जानते होंगे आप उसे, जो कॉल पे लगा रहता है। आहिस्ता चलाएं जी, यहाँ पे जो भी आता है ऐसे स्पीड से जा रहा होता है। वीडियोस वगैरह तो बना ली हैं, वो आपको फिर टिकटॉक पे लगाऊंगा एडिट करके। बाकी यूट्यूब के लिए भी मेरा दिल थोड़ी सी बना लेता हूँ। सर तो आपको पता ही, जैसे उतार दिया मैंने साढ़े सन तालियाँ। बॉल काफ़ी बड़े हो गए तो फिर सेट भी करने पड़ते हैं ना लगा। जगह चेंज कर रहे हैं ना, अभी एक जगह पे थोड़ी बनानी है। नंबर प्लेट यार बनवानी है मैंने भी, इसकी नंबर इस लगा हुआ है मोटरसाइकिल को 3103, तो लगवाते हैं। फिर ये वाली बनवाऊंगा इसी तरह की जैसे पुरानी बनी हुई थी। इस रोड के ऊपर रश कम ही होता है, लेकिन होता ज़रूर है थोड़ा थोड़ा। ये आ गए हैं भाई साहब, नीचे उतारना पड़ गया। क्या बात है, सिगरेट लाया भाइयों। चलिए ना, ये वाली लाइटें लगी हुई हैं, फ्लैश और वाइट, और उधर ब्लू लगा हुआ है। अक्सर पूछती है जनता हमसे, आहो चलिए। ये ब्लू लगी है। Yeah, everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone